मुझे तो फरमाते हैं कि कयामत का दिन जो होगा उस दिन सब के नाम अमाल खोले जाएगा कयामत के दिन सबके नाम अमाल को खोला जाएगा उस दिन ना ही तेरे पास कोई ताकत होगी और ना ही तेरी कोई मदद कर सोचे हाथ के उस दिन हमारा क्या होगा जिस दिन हमारे पास ताकत ही नहीं है कुछ रोकने की कुछ करने की और हमारी कोई मदद भी नहीं कर सकती तो फिर उस दिन क्या बनेगा हमारा यही बनेगा फिर उस दिन अब मेरे जैसा गुनागार बंदा सदाएँ लगा रहा होगा कि ये कूल विजा नहीं कु काश कि मैंने दुनिया में रहते हुए अपनी आफरत वाली जिंदगी के लिए कुछ भेजा तो उसकी फिर यही आरज़ू और दवा होगी किसी पूछने वाले ने पूछा ना कि भाई तो बताओ अगर ये जो मरा हुआ हमारे सामने जो लाश पड़ी हुई है ये जो मुल्त है इसको हम दफनाने के लिए जा रहे हैं अगर इसको दो या तीन मिनट मिल जाए वापस दुनिया में आने के लिए तो ये क्या करेगा तो सारे अकदमत तो उन्होंने कहा कि अगर इसको दुनिया में वापस आने का कोई चांस मिलता है ना तो ये अल्लाह को राजी करेगा ये नमाज में हर वक़्त अपने आप को रखेगा सजदे में गिर जाएगा गुनाहों से माफ़ी मांगेगा तो फिर जिसने ये बताया ना उसने कहा कि अब इसके पास तो वक़्त नहीं है अब ये वापस तो नहीं आ सकता जो एक बार चला गया वो नहीं वापस आ सकता तो उसने यहाँ पर पते की बात की कि वो तो चला गया और वो वापस नहीं आ सकता हम तो मौजूद हैं हम तो जिंदा रह हमारे सांसें भी चल रही है हर तो चीज़ हमारे पास मौजूद है तो अगर हमारे पास आज वक़्त है आज हमारे पास अल्लाह तला की दी हुई हर नमत है तो फिर इसको अच्छी जगह खर्च कर अल्लाह को महफू में ना बैठे आज सिवाए इंसान के हर चीज़ को पता है कि मैंने मरना है मैंने जाना है सिवाय इंसान के इंसान अपनी मौत को भूलना बैठा है आज अगर हमें याद होना कि हमने अल्लाह और उसके रसूल के सामने खड़े होने तो हमारी रात की नीले भी हो जाए लेकिन हम उस तरफ सोचते नहीं हम उस तरफ जाते नहीं हैं एक हदीस मुबारक मिलती है हज़रत सैदनामर फ़ारूक रत आपने एक बाज़ार से जा रहे थे तो आपने क्या देखा कि एक ऊंट जो है ना वो पावर हो गया ऊंट अपने आप से बाहर हो गया तो किसी से संभाला नहीं जा रहा था तो हर बंदा ऊंट से कनारा कशी करने की कोशिश कर रहा था और वो ऊँट बड़े ही नुकसान कर रहा था हजरत सैद नामीस के अल्फ़ हैं कि आप उस ऊन के करीब जाने लगे तो साहबा के नाम ने रोका किएमिन के करीब न जाए ये इस वक्त अपने आप से बाहिर हो चुका हो सकता है कि आपको नुकसान पहुँचा देरत सैद नाम फारूक रही आपने किसी की बात ना सुनी और उस ऊन के करीब गए उसके सर पे हाथ रखा उसके कान में कोई लफज बोले फिर वो ऊँट जो था ना जो कर रहा था वो उधर ही ठहर गया फिर आप चले गए वहां से फिर कुछ लम्हे के बाद वो ऊँट उसी जगह पर खड़े खड़े ना बैठ गया यह हदीस के अल्फाज हैं दो तो या तीन दिन वो ऊँट उधर ही रहा उसने कुछ नहीं खाया कुछ नहीं पिया कुछ भी नहीं लिया आराम से बैठा रहा तीन दिन के बाद वो ऊंट उधर बैठे बैठे मर गए तो सहावन क्या बड़े हैरान हुए फिर अमीराममोमिन के पास आए और अगर पूछा क्या अमीराममौमिन आपने उस ऊंट के काम में क्या कहा था कि पहले तो किसी से संभाला नहीं जा रहा था फिर आपने कोई बातें कीं उसके कान में तो वो उधर पहले रुक गया फिर बैठ गया फिर उधर बैठे बैठे मर गया तो आपने उसके कान में क्या कहा था तो अमीर उलमोमिनी ने आगे से फरमाया मैंने उसको कोई लंबी बात नहीं की सिर्फ मैंने उसके कान में जाके सिर्फ और सिर्फ इतना बोला ओ भाई खैर तो वो पागल क्यों हो तू तेनों मरना नहीं याद है तो, तेनों मरना नहीं याद है तू जाना नहीं है तो, तू क्यों बूढ़ हो तो जा तो बस ये बात की मैंने और कुछ भी नहीं, नहीं किया तो वो जानवर अगर ये बात सुनकर अपनी हरकत से बाज आ जाता है तो हजरत इंसान तो किन चक्रों में पड़ा हुआ है नक़ खलक नल इंसाना फिर तक हुई तो फिर इंसान किन चक्रों में पड़ा हुआ है किस चीज़ के पीछे भाग रहा है? ऐसे तो ना होना चाहिए जब मस्से से आवाज़ आए जब अल्लाह इज़त के बारगाह से पैगाम आए ना एक दफ़ा हर चीज ख़त्म है फिर हर चीज़ ख़त्म बस फिर मस्जिद में जाना है क्या पता कि वो नमाज या वो अज़ान या वो सजता हमारा आखिरी सजता उसके बाद ज़िंदगी ना हो बाद के पछतावे से बेहतर है कि बंदा पहले ही अपने आप को दुरुस्त कर रहे ये अच्छा नहीं सहाबा किराम राम है मौत से इतना खौफ ज़दा होता है कि हर वक़्त खौफ इलाही से होते रहते हैं जन्नत की बिशारतें भी हैं तो हमें तो कोई बिशारत ही नहीं हमें तो किसी ने सनत ही नहीं ली हमें तो किसी ने ये एतमान तो ही नहीं दिलाया कि भाई तू तो जन्नत है तो जन्नत में जाएगा कुछ भी नहीं, नहीं है हमारे पास तो फिर हम किस खुश फहमी में फिर रहे